right, so as you can see, fear not, you worm. जैसे हम देख सकते हैं लिखा है डरो मत तुम कीड़े. You must be saying, mind your language, pastor. But it is not my language. It's not what I am saying to you, but the Lord who is saying that to you this morning. I know the fear and the panic is around the world. और मुझे मालूम है कि इस समय बहुत डर और परेशानी पूरी दुनिया भर में है. And I was thinking what could be the message that I could bring to God's people, to our church and people around the world today. और जब मैं ये सोच रहा था कि आज मैं क्या संदेश दूं जो हम देख रहे हैं चारों तरफ दुनिया में उसको देखकर अपने कलीसिया में. And I believe this is the message for us. और मैं विश्वास करता हूं कि ये संदेश That is God saying to us, to His people, कि परमेश्वर हमसे जो उसके लोग हैं कह रहे हैं, Fear not, you worm. डरो मत, तुम कमजोर जन. And why would He say that? और वो ऐसा क्यों कहेंगे? Maybe it is because of the worm or the virus or the bacteria or whatever it is that is going around the world today. हो सकता है आप ये सोचें कि कीड़े शब्द का शायद इस्तेमाल इसलिए किया है क्योंकि इस समय एक वायरस जैसी चीज पूरी दुनिया भर में जिसकी चर्चा हो रही है. And as we were just saying during our prayer time, the latest nation, the whole nation that has been shut down is the nation of Spain. और अभी जैसे हम कुछ समय पहले बातचीत कर रहे थे कि पूरी दुनिया में आज एक राष्ट्र है स्पेन जिसको पूरी तरह से बंद कर दिया गया. Italy has been already in lockdown situation for a couple of days now. और कुछ दिनों से इटली में को भी बंद कर दिया गया एक राष्ट्र के रूप में. India has cancelled all visas that were issued and they are not issuing any more visas, so our trip in April is also in jeopardy. और हमारी जो भारत की सरकार है उसने भी वीजा कैंसिल कर दिए हैं और दूसरे नए वीजा को वो देना नहीं चाहते इसलिए हमारी जो अभी ट्रिप थी आने वाले महीने में वो भी हमको खत्म करनी पड़ रही है. Places of worship have been locked down, have been shut off, and people cannot gather to worship. And how long will that be open? We have no idea. और आराधना के स्थान भी कई बंद कर दिए गए हैं और हमको नहीं मालूम कब तक ऐसा चलेगा. What as Christians should we do? एक मसीह होने के नाते हम क्या करें? What is God trying to say to us? What is God's word for us today? परमेश्वर हमसे क्या हमको क्या सिखाना चाहते हैं और परमेश्वर का वचन आज हमारे लिए क्या है? Let's turn to the book of Isaiah, chapter 41 and verses 1 through 14. आइए हम अपना ध्यान केंद्रित करें परमेश्वर के वचन की ओर. यशाया नबी की पुस्तक उसका 41 अध्याय और 1 से 14 आयत तक. Anybody who wants to read from verse 1 to 4? And then somebody else read other few verses. So four verses each. If four of us could read together, or three of us could read together. और हम तीन जन करीब इस अध्याय को पढ़ सकते हैं भाग भाग करके. Okay, thank you very much. The people of Israel, God's chosen people. इस्राएली लोग जो परमेश्वर के चुने हुए लोग हैं. Thousands of years ago. कई हजार पहले. Were in a situation like we are today. हम ऐसी परिस्थिति में थे जैसे कि आज है. No, there was no pandemic. उस समय कोई ऐसी महामारी नहीं थी. There was no disease. कोई बीमारी नहीं थी. But they were afraid, they were scared because Babylon was to come and carry them off all into slavery. पर वो डरे हुए थे क्योंकि बाबुल के लोग बेबीलोन उनको ले जाकर अपने गुलाम बनाना चाहता था. So when people were scared and distressed, और उस समय जब लोग परेशान थे डरे हुए थे, their spirits were melting within themselves, और उनकी आत्मा उनके अंदर पिघली जाती थी. The Lord sends this word through prophet Isaiah. तब परमेश्वर का ये वचन यशाया के द्वारा उन तक पहुंचता है. And he assures them that his help is on the way. और परमेश्वर उनके द्वारा ये आश्वासन देते हैं कि उनकी सहायता उनके लिए रास्ते में है. He assures them that surely God will help his people.
और वो आश्वासन देते हैं नबी के द्वारा कि परमेश्वर अपने लोगों की सहायता करेंगे. And so there is this message for the discouraged Canadians to the dispirited the people of this world. और इसलिए ये वचन आज कैनेडियंस के ऊपर भी है जो बड़े परेशान हैं इस समय. To anyone who is depressed. और हर एक जन जो दुखी है परेशान है. And there will be a lot of people who will be in distress and and depressed because of the lockdown that may be coming soon to this nation too. और कई लोग इस बात से भी परेशान होंगे, निराश होंगे कि हो सकता है इस देश में भी ऐसी परिस्थिति आ जाए. All rec centers have been closed, libraries have been shut down in this city. और सारे rec centers और libraries भी इस शहर में बंद कर दिए. You can't go to the cinema halls. आप सिनेमा भी नहीं जा सकते. Schools and colleges may be also shut down pretty soon. और स्कूल और कॉलेज भी बहुत जल्दी बंद हो सकते हैं. And it's minus 30 degrees. और इस समय minus 30 भी है. You can't even go out and do skiing or something else. आप बाहर भी नहीं जा सकते कि आप स्कीइंग कर सकें या कुछ और कर सकें. What do you do? There will be despair, there will be distress, and there will be also depression. तो आप ऐसे में क्या करेंगे जब तमाम तरह की परेशानियां और दुख भरी परिस्थितियां लोगों के बीच आएंगी. It is actually already resulting in the panic that has set in people. और ये अभी से दिखाई दे रहा है जो लोगों के दिमाग में जीवन में दिख रहा है. Just this morning somebody posted a picture of a store where a couple of women were fighting over a bag of toilet rolls. और आज ही सुबह किसी ने सोशल मीडिया में डाला एक स्टोर की पिक्चर जिसमें दो महिलाएं हैं जो टॉयलेट पेपर के ऊपर झगड़ रही हैं. They wouldn't even listen to the staff of the grocery stores and he was about to call the cops. और वो तैयार नहीं थी कि वो स्टोर के जो लोग हैं स्टाफ हैं उनकी बात सुने और उनको पुलिस को कॉल करने की जरूरत पड़ी. Somebody posted of Walmart on 17th Street. The shelves have been emptied by people. और किसी ने तस्वीर डाली वॉलमार्ट स्टोर की जिसकी शेल्फ खाली पड़ी हैं. People are crazy. लोग परेशान हैं, पागल से हो रहे हैं. It's a sign of depression. ये एक चिन्ह है डिप्रेशन का. In the midst of all this. और इन सब के बीच में. What are we to do as believers in Christ Jesus? ऐसी परिस्थिति में हमें क्या करना है जो हम मसीह हैं, विश्वासी हैं यीशु मसीह के. Now God has given us wisdom. परमेश्वर ने हमें बुद्धि दी है. God has given us brains. परमेश्वर ने हमें दिमाग दिया. Let us use them. आइए हम उसको इस्तेमाल करें. And also God has given us His word. और परमेश्वर ने हमें अपना वचन भी दिया. In the scriptures. और ये पवित्र शास्त्र. Let us turn in these days when we can't do anything else but to turn to the word of God. और जबकि हम कुछ नहीं कर सकते तो आइए हम सब परमेश्वर के वचन की तरफ मुड़ जाएं. And try to listen to what God may be trying to say to us through what is happening around us. और ये सुनने की कोशिश करें परमेश्वर की ओर से कि वो हमसे क्या बातचीत करना चाहते हैं. In such horrible days that Israel was about to go through. और ऐसे खतरनाक परिस्थिति में जब इसराइल होने जाने वाला था. God sends his message through prophet Isaiah. तब परमेश्वर ने अपने नबी के द्वारा ये संदेश भेजा. And he assures them, you are my people. और उनको आश्वासन दिया उनके द्वारा कि तुम मेरे लोग हो. You are the people that I've created in my own image. तुम वो लोग हो जिनको मैंने अपने स्वरूप में बनाया. I have brought you out of Egypt. मैंने तुमको मिस्र में से निकाला. And I have settled you in this country. और मैंने तुम्हें इस देश में स्थापित किया. And I have prospered you. और मैंने तुम्हें बहुत ही prosper किया. I have given you health. मैंने तुम्हें अच्छी health दी. I have given you wisdom. मैंने तुम्हें बुद्धि दी. And then you forgot me. और तुम मुझे भूल गए. You ran after other gods. तुम दूसरे देवी देवताओं के पीछे चले गए. You remember there were idols and there were all kinds of things that were set up within this blessed nation of Israel that belonged to Baal and that belonged to many other gods and goddesses. और आपको मालूम है कि इसराइल देश में जो छोटी सी जगह है वहाँ पे भी बाल देवता की बहुत सी मूर्तें रखी हुई थी. लोग उनकी आराधना करते थे. That's why people were in despair. इसलिए लोग वहाँ पे परेशानी में थे. God is telling us through what is happening around the world. और परमेश्वर हमें आज सिखा रहे हैं कि क्या दुनिया भर में हो रहा है. Have we replaced God and the central place that He desires in His country, in the place that He has kept us, in our churches and in our homes? क्या हमने परमेश्वर के उस स्थान को
किसी दूसरी चीज से भर दिया है जो उसको हमारे जीवन में हमारे परिवार में हमारी कलीसियाओं में चाहिए. So what is the promise of God to his fearful people? तो आज परमेश्वर का वायदा क्या है उन डरे हुए लोगों के लिए? Let us first of all concentrate on this one verse today. आइए हम ध्यान चिंतन मनन करें इस खास आयत पर. Out of that passage that we read this morning, this afternoon. और इस पूरे अध्याय से जो भी हमारे सामने पढ़ा गया. Isaiah chapter 41. यशाया 41. And verse 14 says. उसकी 14 आयत कहती है. Fear not, you worm Jacob. हे कीड़े सरीखे याकूब, डरो मत. You men of Israel. तुम जो इस्राएल के लोग हो. They are the same people. God calls them either men of Israel or people of Israel or Jacob. और ये वही लोग हैं जिसको परमेश्वर इस्राएल के लोग या याकूब के लोग या अपने लोग कहलाता है. I am the one who helps you. मैं हूँ जो तुम्हें बचाता हूँ. Declares the Lord. वो ये कहते हैं. You, your Redeemer, is the Holy One of Israel. तेरा छुड़ाने वाला इस्राएल का पवित्र है. What a beautiful promise by God to those who are suffering and living under fear. कितना सुंदर वादा है परमेश्वर का उन लोगों के लिए जो आज डर में जीवन बिता रहे हैं. To their scary spirit, उनकी डरी हुई आत्माओं के लिए, God says, "Fear not." परमेश्वर उनकी डरी हुई आत्माओं के लिए कहता है, डरो मत. So God has this message for us. परमेश्वर ये हमारे लिए संदेश आज देते हैं. But there are a couple of things in this message that we need to take heart to heart. और इसमें कई चीजें हैं जो हमको अपने दिल में लेनी हैं. First of all, पहली बात, even before we can hear the message of fear not, इससे पहले कि हम इस संदेश को सुने कि डरो मत, God tells us we must listen to him in silence. परमेश्वर हमें आज सिखाना चाहते हैं कि हमें उसकी सुनना है शांति में. Isaiah chapter 41 and verse 1 says, यशाया 41 उसकी एक आयत कहती है, Listen to me in silence, O nations, O coastlands, O islands. हे द्वीपों, मेरे सामने चुप रहो. So God has a word for his people. इसलिए परमेश्वर के पास संदेश है अपने लोगों के लिए. God still has prophets. और परमेश्वर के सामने अभी भी नबी हैं. And when people of God are in trouble, और जब भी लोग परेशान होते हैं, God sends his word through the prophets to his people. परमेश्वर अपने नबी के द्वारा अपने लोगों के लिए संदेश देते हैं. However, before we can hear the word of God, इससे पहले कि हम परमेश्वर के वचन को सुने, There is this condition that God lays. परमेश्वर एक शर्त हमारे सामने रखता है. Listen to me in silence. तुम मेरे सामने चुप रहो. There is this chaos around us because of the cacophony that the noise that we have around us is just unbearable. और हमारे चारों तरफ बहुत ही शोर है जो कि कभी कभी सुनने में हमारी पहुंच से बाहर है. The news readers and the news stations and the channels and all kinds of electronic media is working overnight. और जो सारे सोशल मीडिया हैं और जो न्यूज चैनल्स हैं वो बहुत ही मेहनत के साथ काम कर रहे हैं. They are in overdrive. Everybody is in overdrive. और हर एक परेशान है. Everybody is listening to all kinds of people today. और हर एक लोग हर एक प्रकार की बातों को आज सुन रहे हैं. Every other person seems to have become an expert on biological warfare. और हर एक जन इस समय अपने आप को बहुत ही सिद्ध मानता है बायोलॉजिकल वॉरफेयर के बारे में. Every other of your friend seems to have become a doctor. और हर एक जो आपके साथ है आपका दोस्त है वो भी अपने आप को डॉक्टर समझता है. People are full of advice to others. और हर एक दूसरे को एडवाइस देने के लिए तैयार है. People are spreading rumors. और लोग झूठी बातें भी फैला रहे हैं. People are spreading all kinds of nonsense on social media. और सोशल मीडिया पे बहुत गलत गलत समाचार भेज रहे हैं. And that is one of the reasons people are in panic. और ये एक कारण है कि लोग परेशान हैं. We have no time left in this noise to listen in silence to God and his word. और हमारे पास टाइम नहीं कि इस शोर शराबे में इस सब न्यूज़ के बीच में हम कुछ समय शांत हो जाएं, चुप हो जाएं परमेश्वर के नजदीक आकर. My dear friends, before we can hear the word of God for us in this panic, पर मेरे मित्रों इससे पहले कि हम परमेश्वर के उस वचन को सुने, God wants your attention. परमेश्वर आपके ध्यान को आकर्षित कर. Listen to me, he says.
मेरे सामने मेरे मेरी बात सुनो शांत होकर. Not to every Tom, Dick and Harry on the social media. और हर एक जो सोशल मीडिया पर कोई भी हो कुछ बोलता है उसको ना सुने. Who have turned experts overnight. जो अपने आप को एक्सपर्ट समझ रहे हैं. Yes, you would laugh at them what all they are saying. Actually, it is laughable. और ये एक हंसी का बात है कि लोग मजाक की बात है कि लोग इस तरह की बातें कर रहे हैं. This is the time. ये समय है. That we would be silent. कि हम शांत हों. And listen to God. और परमेश्वर की सुने. Listen to His word. परमेश्वर के वचन के ओर ध्यान दें. And give heed to what has happened in the past. और उस बात को ध्यान करें और चिंतन करें कि पिछले समय में क्या हुआ. How did God deal with it? कैसे परमेश्वर ने उनके लिए रास्ता निकाला. How He can deal with us? वो हमारे लिए भी कैसे क्या कर सकता है. What is He trying to say to us? परमेश्वर हमें क्या सिखाना चाह रहे हैं. When we are so busy and we are overwhelmed with all kinds of noises around us. जब हम बहुत व्यस्त हैं तमाम शोर शराबे के बीच में. We have no time to listen to God or His word. हमारे पास समय नहीं कि हम परमेश्वर के सामने शांत हों. God उसके वचन को पढ़े. wants his people's attention to himself. परमेश्वर को अपने लोगों का ध्यान आकर्षित करना है. Would you give time to God and his word to listen to what he has to say? क्या आप समय देंगे परमेश्वर को शांत होकर कि परमेश्वर आपको क्या. Let the people renew their strength when they listen to me. लोग अपनी ताकत को वापस लें जब वो मुझसे सुने. Let them approach me. वे मेरे समीप आएं. Then let them speak. Let us together draw near for judgment of God. हम आपस में न्याय के लिए एक दूसरे के समीप आएं. To decide who is this, whether God is for us or is God against us. और इस बात का निर्णय करें कि क्या परमेश्वर हमारे साथ है या हमारे विरोध में है. Secondly, दूसरी बात. In this passage. इस अध्याय में God says we must acknowledge our weaknesses. परमेश्वर हमें आज सिखाना चाहते हैं कि हम अपनी कमजोरी को. That's why in verse 14 of Isaiah chapter 41. इसलिए यशाया 41:14 में God says fear not you worm Jacob. हे कीड़े सरीखे याकूब डर मत. What does it mean? इसका क्या मतलब है? You know what a precious promise to people of God under attack of this lowliness of spirit. और उनके गिरे हुए मन के समय में कितना सुंदर वचन वायदा परमेश्वर का है. But before we can hear and listen to the word fear not. पर इससे पहले कि हम परमेश्वर का वचन सुने डरो मत. And apply that in our lives. और उसे अपने जीवन में धारण करें. God says and God calls us worms. परमेश्वर कहते हैं और हमें बुलाते हैं एक कीड़े सरीके. That means he wants us to acknowledge how weak and vulnerable we are as human beings. क्योंकि परमेश्वर चाहते हैं कि हम इस बात को माने कि हम कितने कमजोर और कितने गिर जाने वाले मनुष्य हो सकते हैं. Even if they forgot. यदि वो भूल भी गए. In their prosperity. अपने धन संपन्नता में. In their sinfulness. अपने पाप रहित पाप वाले जीवन. And they thought to themselves they were great. और वो अपने आप में सोचते कि बहुत बड़े हैं. They were a powerful nation. वो बहुत ही शक्तिशाली देश है. They had all the prosperity that the world could imagine. उनके पास सब कुछ धन संपन्नता थी. But when they were in trouble. पर जब वो कठिनाई में थे. God calls them you worms. परमेश्वर उनको कहते हैं तुम कीड़े सरीखे. And this is what God wants us to remind the humanity once again. और इसलिए मनुष्य आज मानव जाति को आज याद दिलाना चाहते हैं. Even though we may have taken into our stride all the discoveries and research and everything, there is this little virus that has brought the nations to their knees. और यदि हम कितनी भी खोज और कितनी भी आविष्कारों में धन संपन्न हो गए हो, परमेश्वर हमें ध्यान दिलाना चाहता है कि एक ये छोटी सी चीज हमको अपने घुटनों पर ले आई, छोटा वायरस. God wants us to acknowledge how weak we are without God. परमेश्वर हमें याद दिलाना चाहते हैं हम कितने कमजोर हैं बिना परमेश्वर के. And it is high time we acknowledge that in this pandemic, in this epidemic that we are going through, my dear friends. और हमको इस बात को मानना है इस भारी महामारी के समय में जिसके बीच में हम होकर गुजर रहे हैं. Your emptiness but is a preparedness for God to fill us. और जो हमारा खालीपन है वो हमारी तैयारी है हमें परमेश्वर के नजदीक लाने. The more and more we say, God, we are empty, we have nothing, we have nothing, we have nothing, the more God can fill us with who He is and what He can do.
और जितना हम इस बात को दोहराएंगे कि परमेश्वर मैं अपने आप को खाली करना चाहता हूँ, अपने आप को खाली करना चाहता हूँ, उतना ही ज्यादा परमेश्वर हमें अपनी अपने आप से भरता जाएगा। But the problem with us is, पर हमारी समस्या ये है, we say, I'm no worm. हम ये कहते हैं कि हम तो कीड़े नहीं हैं। I am so and so. हम तो फलाना डिग्री हैं। Don't you know me? आप मुझे नहीं जानते? These are my degrees. ये मेरी डिग्रियां हैं। This is my job. ये मेरा काम है। These are my savings. ये मेरी बचत है। I have this. मेरे पास ये। I have that. मेरे पास वो है। And everybody who boasted in their bank accounts and who boasted in their shares in the share market. और हर एक जिसने घमंड किया अपने बैंक अकाउंट पे या अपने शेयर के ऊपर, टुडे दे आर ऑन देयर नीज, आज वो अपने घुटनों पर हैं। पीपल हैव लॉस्ट देयर लाइफ सेविंग्स, पीपल हैव लॉस्ट हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ डॉलर्स बिकॉज ऑफ द कोलैप्स ऑफ द शेयर मार्केट। और कई लोगों ने अपनी सारी बचत खो दी है क्योंकि ये शेयर मार्केट काफी नीचे चला गया। Somebody said, किसी ने कहा, मोर देन दिस वायरस विल किल पीपल, इट विल किल एक्चुअली, इट विल रिजल्ट इन मोर नंबर ऑफ बैंक्रप्सीज अराउंड द वर्ल्ड। और इससे ज्यादा कि वायरस लोगों को परेशान करे और डिस्ट्रेस में डाले, बैंक्रप्सी है जो वो लोगों को ज्यादा परेशान करेगी। बैंक्स, द एयरलाइंस एंड द मेडिकल इंडस्ट्री एंड सो मेनी अदर इंडस्ट्रीज आर अंडर सो मच स्ट्रेस दैट दे हैव नेवर थॉट अबाउट। और ये सारी इंडस्ट्रीज हर एक परेशानी में है जो उन्होंने कभी सोची भी नहीं। यू नो, मैन डजंट वांट टू एक्सेप्ट दैट। और इंसान जो है, मनुष्य इस बात को मानना नहीं चाहता। विमेन डोंट वांट टू एक्सेप्ट दैट। स्त्रियां भी इसको नहीं मानती। वी सो, आई एम सो एंड सो। और हम सब कहते हैं मैं ये हूँ वो हूँ। I can do everything. मैं सब कुछ कर सकता हूँ। I can rule the world. और मैं इस दुनिया पर राज कर सकता हूँ। I don't want to follow anybody's rules. मुझे किसी के रूल नहीं मानने। I will make my own rules. मैं अपने नए रूल बना लूँ। They are so proud today that they will say, I will make even my own Bible. और कुछ लोग इतने घमंड में हैं कि वो कहते हैं मैं अपनी बाइबल बना लूंगा। I don't want to follow the Bible of the church that has been preached for thousands of years. मैं उस बाइबल को नहीं मानना चाहता जो कई सालों से प्रचार की जा रही है। Because it tells me not to do this and not to do that and do this and do that, so I will make my own Bible. क्योंकि उसमें लिखा है तुम ये नहीं करना वो नहीं करना, इसलिए मैं अपनी खुद की अपनी एक बाइबल बना लूंगा। If you don't let me into your heaven, यदि मैं तुम मुझे अपने स्वर्ग में नहीं आने देते, I will make a rocket. मैं रॉकेट बना लूंगा। And I will actually make my own heaven. मैं अपना एक स्वर्ग खुद बना लूंगा। That's what who we are. और आज हम ये हैं। As human beings. मनुष्य होने के नाते। Proud. बहुत घमंड से भरे। God says, fear not, you worm. परमेश्वर कहते हैं, डरो मत, कीड़े सरीके। Right here, my dear friends, is where God is bringing us to believe that we are nothing without Him. और इस समय परमेश्वर हमें ये सिखाना चाहते हैं कि बिना परमेश्वर के, बिना उसके हम कुछ भी नहीं। So how can we acknowledge that we are worms? तो हम इस बात को कैसे मान सकते हैं कि हम कीड़े सरीखे हैं? Three things that we can do and help us reach that stage. तीन चीजें हैं जो हम कर सकते हैं और उस स्तर तक पहुंच सकते हैं। Number one. पहली बात। First we should start with contemplation on God's greatness. हमें परमेश्वर की महानता पर ध्यान करना है। Take for a moment your eyes off yourself. और कुछ समय के लिए आप अपने ऊपर से अपना ध्यान off your prosperity. अपनी प्रॉस्पेरिटी के ऊपर of all the achievements we have done as a great human being. और मनुष्य होने के नाते हमने कितनी भी उपलब्धियां प्राप्त की। And start focusing and then contemplating on what God has done and who He is. और उस बात पर ध्यान करें, चिंतन करें कि परमेश्वर कौन है और वो कितना महान। And when we rise up all this, और जब हम इन सब चीजों के ऊपर उठ जाएंगे, when we reach into the closeness of God's greatness in our lives, अब जब हम परमेश्वर के नजदीक पहुंचेंगे और उसकी महानता को अपने जीवन में, and we look down upon our humanity on this earth, we are like a speck. और जब हम उस स्तर से अपने आप को नीचे देखेंगे इस पृथ्वी पर, तो हम एक छोटे से अंश की तरह होंगे। Oh, what we are as human beings that God would be mindful of us. हम क्या है मनुष्य के नाते कि परमेश्वर हमारा ध्यान करें। Imagine from space looking down upon this earth, this planet, this which is just one of the planets of or other parts of this universe. और इस बात को सोचें कि आप स्पेस से इस धरती की ओर देख रहे हैं जो एक ही ग्रह है हजारों ग्रहों में से। When we contemplate on God's greatness, my dear friends, मेरे मित्रों, जब हम परमेश्वर की
उस महानता पर ध्यान करते हैं, we would realize how insignificant and how wormful or worm-like we are. जब हम परमेश्वर की महानता की दृष्टि से देखेंगे तो हम इस बात को देखेंगे कि हम किस तरह एक कीड़े सरीखे हैं और छोटे से। We are just like the speck of dust on this in this universe. तो हम एक धूल के कण के समान हैं। Secondly, दूसरी बात, by being ready to suffer for Christ's sake, we can come to the conclusion that we are nothing better than worms. और जब हम परमेश्वर के उस दर्द भरी बातों में जाकर उनकी सफरिंग में अपने आप को देखते हैं तो हम अपने आप को इस बात में देखेंगे हम एक छोटे कीड़े सरीखे हैं। Have you ever been sick? क्या आप कभी बीमार हुए? You know how much a little pain in a tiny nerve can put us off completely? आपको मालूम होगा कि एक छोटा सा दर्द आपके किसी नर्व में आपको पूरी तरह से परेशान कर देता है। 2 years ago, I suffered from what is called a frozen shoulder. 2 साल पहले मुझे तकलीफ हुई जिसको कहते हैं frozen shoulder की। I could not lift my arm up, I could not rotate it. और मैं अपने हाथों को ऊपर नहीं उठा सकता था, उसको घुमा भी नहीं सकता था। I could not sleep on that side of my shoulder. और जिस तरफ दर्द था मैं उस तरफ सो भी नहीं सकता था। I could not do many things. और मैं कई काम नहीं कर सकता। Until that was completely released and healed. जब तक कि उसमें पूरा आराम नहीं मिल गया। It's probably some nerve somewhere. हो सकता कोई एक नस दब गई हो। It's a tiny nerve. छोटी सी नस। But until that was released and healed completely, you know how much pain it is for the whole body. तो जब तक वो उसका पूरी तरह से चंगी ना हो जाए, तब तक आपको मालूम है कि वो पूरे शरीर को कितना परेशान करता है। Or just think of a toenail. या छोटे से पैर का। It is useless. It's good for nothing. वो किसी काम का नहीं। Until you hit it. जब तक आप उसमें किसी चीज से ठोकर ना खाएं। On a table or somewhere in your house. अपने घर में यदि। Then you realize how painful that can be for the whole body. तब आप उस बात को समझेंगे कि वो कितना दर्दनाक है आपके पूरे शरीर में। When we suffer for Christ's sake. जब हम परमेश्वर के लिए दुख उठाते हैं। When we contemplate of His suffering in our lives, for our lives. जब हम उसके दर्द को अपने जीवन में महसूस करना चाहते हैं। We realize what kind of a worm we are. तब हम इस बात को सोच सकते हैं कि हम किस तरह कीड़े सरीखे हैं। Then we realize how weak we are. तब हम इस बात को मान सकते हैं कि हम कितने कमजोर हैं। Then we will realize how vulnerable we people are. तब हम इस बात को समझ सकते हैं कि हम कितने कमजोर हैं। And my dear friends, मेरे मित्रों, thirdly, तीसरी बात, when we are engaged in God's work, we will realize how weak we are. और जब हम परमेश्वर के राज्य के कामों में लग जाएंगे तो हम इस बात को मानेंगे कि हम कितने कमजोर हैं। When we obey God, जब हम परमेश्वर की आज्ञा को मानते हैं, when we engage in missions, जब हम परमेश्वर की सेवा में मिशन में लग जाते हैं, when we help others, जब हम दूसरे की मदद करते हैं, when we take the gospel to others who do not have it, जब हम सुसमाचार को उन लोगों तक पहुंचाते हैं जिनके पास नहीं है, when we bring our resources together and try to help others, those who have nothing, जब हम उन रिसोर्सेज को इकट्ठा करते हैं उनके पास लाते हैं जिनके पास नहीं है, and we realize the enormousness of our task. और जब हम इन सब बातों को जानते हैं कि हमारे पिछले जीवन में कैसे, we realize how humongous a task, how much money we need, how much strength we need, how much manpower we need to accomplish those tasks. और तब हम इस बात को जानते हैं कि हमें ये कार्य कितना बड़ा है और हमें कितने ज्यादा पैसों की, कितने ज्यादा लोगों की, कितने ज्यादा रिसोर्सेज की जरूरत है. We will acknowledge, yes, we are worse than worms. तब हम इस बात को मानेंगे कि हम कीड़े सरीखे हैं. And when we realize that, और जब हम इस बात को मानते हैं, God has a word for us. परमेश्वर का हमारे लिए संदेश है. Fear not, you worm. डरो मत कीड़े सरीखे. Because out of me, without my help, you are nothing. You are like a worm. क्योंकि तुम मेरे बिना कुछ भी नहीं कर सकते, तुम कीड़े सरीखे हो. But thirdly, God says in His word. तीसरी बात परमेश्वर अपने वचन से हमें सिखाते हैं. When we have acknowledged our weaknesses, जब हम अपनी कमजोरी को मान लेते हैं, we cannot remain there. तो हम वहाँ नहीं रह सकते. We need to move further. हमें आगे बढ़ना है. And must trust in God's promised strength.
हमें परमेश्वर के वायदे की हुई ताकत में विश्वास करना भरोसा करना है. Because God doesn't leave us in our weaknesses. क्योंकि परमेश्वर हमें हमारी कमजोरी में नहीं छोड़ते. God, when we were weak and when we were sinful, God sent His Son Jesus Christ to us right then and there. क्योंकि जब हम कमजोर थे, हम पापी ही थे, परमेश्वर ने अपने बेटे को हमारे लिए भेज दिया. So in this passage of Isaiah chapter 41 and verse 10. इसलिए परमेश्वर के इस वचन में यशाया 41 आयत 10 में. And in verse 14. और 14 आयत में. God repeats this several times. परमेश्वर कई बार इस बात को दोहराते हैं. In verse 10 he says. 10वीं आयत में कहते हैं. Fear not, I am with you. मत डर क्योंकि मैं तेरे संग हूँ. हाँ, even though you are worm. चाहे तुम कीड़े हो. I am with you. My presence is with you. मैं तुम्हारे साथ हूँ. मेरी उपस्थिति तुम्हारे साथ है. Do not be dismayed that you are only a worm. मत डरो, परेशान मत हो, इधर उधर मत ताको कि तुम कीड़े हो. For I am your God. मैं तुम्हारा परमेश्वर हूँ. I will strengthen you. मैं तुम्हें ताकत दूंगा. I will help you. मैं तुम्हारी सहायता करूंगा. I will uphold you, my dear friends. मैं तुझे दृढ़ करूंगा. With my victorious right hand, Amen. God says. अपने धर्म में दाहिने हाथ से मैं तुझे संभाले रहूंगा. And then in verse 14. और आयत 14 में. Fear not, you worm Jacob. हे कड़ी कीड़े सरीके याकूब. Man of Israel. इस्राएल के मनुष्य. I will help you. मैं तेरी सहायता करूंगा. Says the Lord God Almighty. यहोवा परमेश्वर की ये वाणी है. And your Redeemer is the Holy One of Israel. Israel ka pavitra, tera chhudane wala hai. So my dear friends, the emphasis is clearly not on how weak we are. Aur dhyan ye hai ki hum is baat pe zyada dhyan na dein ki hum kitne kamzor hai. But on the strength of God, our Redeemer and our Savior. पर उसकी ताकत पर जो हमारा छुड़ाने वाला, हमारा बचाने वाला परमेश्वर है. He reminds us वो हमें याद दिलाता है. That it is not my strength, ये मेरी ताकत नहीं, but it is the strength of God, the Almighty, the Creator. और ये परमेश्वर, महान परमेश्वर, रचेता परमेश्वर की ताकत है. It is not in my wisdom, ये मेरी बुद्धि में नहीं, but in all that God would give me His wisdom to do in these times. पर उस बुद्धि के द्वारा जो परमेश्वर मुझे देगा ऐसे समय में. Who is this God who is calling you and telling you? You fear not. ये परमेश्वर कौन है जो आपसे कह रहा है डरो मत. The same great I am. ये वही परमेश्वर है जिसने कहा मैं हूँ. When Moses was asked to go on a mission to deliver the people of Israel from the bondage of Egypt. और जब मूसा को ये कार्य मिला कि वो इसराइली लोगों को मिस्र की गुलामी से निकाले. It was a humongous task for a man like Moses who could not even utter properly sentences. और ये बहुत कठिन और बड़ा कार्य था मूसा के लिए जो अपने शब्दों को साफ तरीके से बोल भी नहीं सकता था. Who could not make complete sentences without making mistakes and he could not properly speak. और वो हकलाता था और अपने आप में सही तरीके से बोलना भी नहीं जानता था. So he asked God. इसलिए उसने परमेश्वर से पूछा. When people ask me. कि लोग जब मुझसे पूछें. Under whose authority do you come? Who sent you? तुझे किसने भेजा? तुझे किसने ये अधिकार दिया? God revealed His name for the first time to Moses and to the people. परमेश्वर ने पहली बार अपने नाम को मूसा के लिए और दूसरे अपने लोगों के लिए बताया. I am who I am. मैं जो हूँ सो हूँ. Go in this name. इस नाम में जाओ. And in the power of this name. और इस नाम के उस सामर्थ्य में जाओ. And tell to the people what I will tell you. और लोगों को वो बोलो जो मैं तुमसे कहता हूँ. And God delivered them with His power. और परमेश्वर ने अपने लोगों को अपनी सामर्थ्य के द्वारा बचाया. Now hundreds of years later. अब हजारों सालों के बाद. Several generations later. कई generations के बाद. When Israel is in the same situation. जब इसराइल उसी परिस्थिति में है. When they are fearful. जब वो डरे हुए हैं. God says. परमेश्वर कहता है. Trust in my promise to strength and not in your weaknesses. तो मुझ मेरी सामर्थ्य पर ना कि अपनी कमजोरी पर भरोसा करो. I am the one, the great I am, who is going to help you. मैं वो हूँ जो तुमको बचाऊंगा और मैं जो हूँ सो हूँ. I am your redeemer. मैं तुम्हारा छुड़ाने वाला हूँ. You know in the Old Testament. आपको मालूम है पुराने नियम में. If you were under debt. यदि आप कर्ज में होते. Or you were in bankruptcy. या आप bankruptcy में. You lost everything. आपने सब कुछ. All hope is gone. सारी आशा चली गई. Only a kinsman, only a person of your relations could come and redeem you out of that situation. उस परिस्थिति में केवल आपके रिश्तेदार आप
आपको उस परिस्थिति में निकाल सकते But that kinsman, that redeemer has to have the power and the money to do it. पर वो जो आपका रिश्तेदार है जो आपको बचाने छुड़ाने वाला है उसके पास वो पैसा होना that चाहिए. Kind of pandemic and panic that we are seeing around us these days, my dear friends. और इन दिनों में जो हम महामारी अपने चारों तरफ देख रहे हैं मित्रों. This is beyond human power and strength and potential. ये मनुष्य की ताकत के बाहर है. And we are nothing without him. We need to realize that sooner than later. और हम बिना परमेश्वर के कुछ नहीं कर सकते ये हमें आज सोचना है ना कि बाद में But we also have an encouraging word from God. पर हमारे लिए उत्साह देने वाला शब्द परमेश्वर Trust in my promise. मेरे वादे पर भरोसा करो. Trust not in yourself. अपने ऊपर भरोसा मत करो. Let us depend on his strength. आइए परमेश्वर की ताकत पर हम भरोसा करें. He has done it several times. उसने कई बार किया है. You just need to read the scriptures. तुम्हें केवल परमेश्वर के वचन को पढ़ना है. You just need to have a peek into the history. Books. आपको केवल इतिहास के शब्दों को भी देखना He says, the great I am the creator. उसने कहा मैं जो रचयिता और मैं जो हूँ. I am going to help you. मैं तुम्हें बचाऊंगा. I am your redeemer. मैं तुम्हारा छुड़ाने I have the means and the power and the potential to deliver you from any situation. और मेरे पास ये ताकत है मेरे पास सब कुछ है जो तुमको किसी भी परिस्थिति से निकाल सकता है The great I am who delivered his people out of Egypt. और वो महान मैं हूँ जिसने अपने लोगों को इसराइली लोगों को इजिप्ट से निकाला था Now he says through prophet Isaiah. अब वो अपने नबी यशाया के द्वारा हमसे कहते हैं I am the one who will help you. मैं हूँ जो तुम्हारी सहायता करूंगा Have you heard anybody, any doctor, any scientist? Today claiming that I will do this. आज के समय में क्या आपने किसी के द्वारा सुना या इतिहास में पढ़ा कि कोई मनुष्य दूसरे से बोलेगा मैं तुम्हें छुड़ा सकता हूँ मैं तुम्हारी सहायता कर सकता हूँ. But this message of Isaiah is still applicable to his people today. Only we will trust in him. ये परमेश्वर का वचन यशायाह के द्वारा आज भी हमारे जीवन में कार्य करता है आज भी हमारे जीवन के लिए है कि यदि हम उस पर विश्वास करें. There is no saying what man can do with God's help. और यहाँ कोई ऐसी चीज नहीं है जो मनुष्य कर सकता है बिना परमेश्वर There is nothing that man cannot achieve when God is with him. और कोई भी ऐसी बात नहीं जो मनुष्य नहीं कर सकता यदि परमेश्वर उसके साथ हो There is nothing that man cannot reach when God is with him. कोई भी ऐसी चीज नहीं जहाँ मनुष्य नहीं पहुंच सकता यदि परमेश्वर उसके साथ हो Put God in man's arms. और परमेश्वर को मनुष्य के बीच में लाओ एंड पुट हिज विजडम इन हिज ब्रेन्स और उसके ज्ञान को उसकी बुद्धि को उसके दिमाग में डालो एंड व्हेन गॉड टेक्स अस इनटू हिज हैंड्स और जब परमेश्वर हमें अपने हाथों में लेते हैं ही कैन डू मिरेकल्स वो अपने अद्भुत कार्य कर सकते हैं एंड द बाइबल इज फुल ऑफ दोस स्टोरीज और वचन पवित्र शास्त्र इन सब बातों से भरा पड़ा है रिमेंबर द स्टोरी ऑफ गोलियत एंड डेविड आपको याद होगी कहानी दाऊद और गोलियत की रिमेंबर अ प्यूनी मोर्टल इजराइलाइट्स अ वीक इजराइलाइट्स हु पिक्ड अप अ जॉबोन ऑफ एन अ डंकीज बोन एंड किल्ड थाउजेंड्स ऑफ पीपल एंड वन विक्ट्रीज फॉर इजराइल एक छोटे इजरायली बच्चे के बारे में आपने सुना कैसे उसने एक जबड़े को पार कर उसकी हड्डी से कई लोगों को बचाया This is what our God is. ये है हमारा परमेश्वर With God everything is with God everything is possible. परमेश्वर के द्वारा सब कुछ संभव है And fourthly and lastly. चौथी और आखिरी बात We must remove fear by God's promise. और हमें डर को निकालना है परमेश्वर के वायदे Now that we have the promise of God, अब जब हमारे पास परमेश्वर का वायदा है, God says, "Fear not." परमेश्वर कहते हैं, डरो मत. You know you are weak. आपको मालूम है आप कमजोर हैं. But your help doesn't come from you. पर आपकी सहायता आपके द्वारा. Your help doesn't come from your princes. और ये आपके प्रिंसेस के द्वारा भी Your help doesn't come from your scientists and doctors. और किसी भी डॉक्टर या साइंटिस्ट के द्वारा भी नहीं But when you trust me, पर जब आप मुझ पर विश्वास completely, पूरी तरह से, and do not panic, और परेशान नहीं होंगे, do not even fear death, तो आप डरे ना even मृत्यु से, I will deliver you. क्योंकि परमेश्वर कहता है मैं तुम्हें छुटकारा दूंगा. So let's remove that fear from our minds. इसलिए अपने दिमाग से उस डर को हम निकाल दें. Why should we fear when God is with us? हम क्यों डरें जब परमेश्वर हमारे साथ है? He hasn't deserted us. I fully believe. और मैं पूरा विश्वास करता हूँ परमेश्वर हमें छोड़ नहीं दिया. So let us labor to get rid of this fear.
आइए हम मेहनत करें कि हम इस डर से दूर हो जाएं. God is still on the throne. परमेश्वर अभी भी सिंहासन पर है. He understands. वो समझता है. He knows the situation better than all of us. वो इस परिस्थिति को हमसे ज़्यादा बेहतर समझते हैं. He is the master. वो एक स्वामी है. And he wants us to remove these fears from our minds. और परमेश्वर चाहते हैं कि हम इस डर को अपने दिमाग से निकाल दें. Get rid of fear. बिल्कुल इसको अपने आप से निकाल दें. There is nothing to fear than fearing the fear. और ये कोई डरने की बात नहीं, बल्कि आप अपने डर से डरें. God is still on the throne. परमेश्वर अपने सिंहासन पर है. And he loves you. और वो आपको प्यार करते हैं. And he loves me. और वो मुझे भी प्यार करते हैं. And he loves the world, the Bible says. और वचन कहता है परमेश्वर ने जगत से प्यार किया. For he sent his son to die in this world for this world. क्योंकि उन्होंने परमेश्वर ने अपने बेटे को इस दुनिया में भेजा ताकि वो इसको बचा ले. See, when the Christian trusts he is happy or she is happy. और जब मसीह लोग उस पर विश्वास करते हैं, भरोसा करते हैं, तो परमेश्वर खुश होते हैं. When we as his people doubt, we are miserable. और जब हम उसके लोगों के नाते जब हम शक करते हैं तो हम परेशान हो जाते हैं. When the believer looks to his master. जब विश्वासी लोग अपने स्वामी की ओर देखते हैं. When the believers rely completely on him. और जब विश्वासी लोग पूरी तरह से परमेश्वर के ऊपर डिपेंड करते हैं. We can sing praises unto him. तो हम उसके प्रति अपनी प्रशंसा कर सकते हैं. But when we doubt our master and his word. लेकिन जब हम शक करते हैं अपने परमेश्वर पर, उसके कार्य पर. We will shrink and we will groan within ourselves. तो हम अपने आप में सिकुड़ने लगेंगे और परेशान होंगे. Fear never helped anybody. डर ने किसी को बचाया नहीं. Fear will not help you. और डर आपको भी नहीं बचा. Overcome the fear with the word of God. और परमेश्वर के वचन के द्वारा इस डर पर विजय पाएं. And honor God because fear and doubt dishonors God and his word. और परमेश्वर को वो आदर दें क्योंकि डर और परेशानी परमेश्वर को के नाम को नीचा करती है. Let us close our eyes and pray.